हेलो दोस्तों, नमस्कार। पहले मैं हूँ कार्तिक और आप देख रहे हैं कार्तिक ब्लॉग्स। तो गाइस आज है 15 तारीख और आज का जो ब्लॉग है वो बहुत लंबे टाइम के बाद लेके आ रहा हूँ। करीबन 1.5 महीना हो गया होगा ब्लॉग आते हुए। तो गाइस आज तो है हरेले की गुड़ाई, तो कल को हरेला है और इसी बीच में पहले अल्मोड़ा गया था। अल्मोड़ा से पढ़ाई वढ़ाई कर रहा था, तो अभी कुछ टाइम के लिए घर आया हूँ। तो गाइस मौसम की बात करें तो बहुत खतरनाक वाली धूप आ रही है, एकदम सर के ऊपर आ रही है। ऐसा लग रहा है, ऐसा हो रहा है कि आंख बंद हो जा रही है धूप में जाते हुए। तो इसलिए मैं अंदर भी, मैंने कहा अंदर से इंट्रो दे दूँ। तो गैस अभी दिखाता हूँ आपको कि बाहर को धूप कैसे आएगी। तो गैस बने रहिए मेरे साथ। तो गैस हम हरेला गोड़ने के लिए तैयार हो चुके हैं और अभी थोड़ी देर में हरेला कर लेते हैं। तो अभी मैंने मतलब पूरा रेडी हो चुका है, धोती वोती पहन ली मैंने। तो अभी थोड़ी देर में करता हूँ। तो गैस अभी दिखाता हूँ आपको थोड़ी देर में, तो बने रहिए मेरे साथ।
तो फाइनली देखड़ियो हमने हल्ला गोड़ दिया है और अभी बस कपड़े चेंज करने जा रहा हूँ। तो देखड़ियो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कमेंट ज़्यादा शेयर करना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। आज के ब्लॉग में बस नहीं देख लीजिए कार्तिक ब्लॉग्स।